ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ, ଆଜି ତୁମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିବ। କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଆସ, ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ଫଣ୍ଟ କଲର୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଫଣ୍ଟ କଲର୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ଟେକ୍ସଟ ଏବଂ ନମ୍ବର ଗୁଡ଼ିକର କଲର୍କୁ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ ଏବଂ ଫଣ୍ଟ କଲର୍ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ? ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟର ପଛ ପାଖର କଲର୍କୁ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବ। ଫଣ୍ଟ କଲର୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟ ଏବଂ ନମ୍ବରର କଲର୍କୁ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ବୋଲ୍ଡ ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଟେ? ବୋଲ୍ଡ ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ବି ବଟନ୍। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଇଟାଲିକ୍ ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଟେ ଏବଂ ଆମେ ଏହାକୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ? ଇଟାଲିକ୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ନମ୍ବରକୁ ଇଟାଲିକ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ବଙ୍କା କରିପାରିବ ଏବଂ ଇଟାଲିକ୍ ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଆଇ ବଟନ୍। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ କେତେ ପ୍ରକାରର ଅଛି? ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଚାରି ପ୍ରକାରର ଅଟେ। ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ, ରାଇଟ୍ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ, ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଏବଂ ଜଷ୍ଟିଫାଇ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଟେ? ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଇ ବଟନ୍। ଏବେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମ ଦ୍ୱାରା ତୁମର କ୍ୟାଲ୍କର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଏବେ ଆସ ଦେଖିବା, ଆଜି ତୁମେ କ'ଣ ଶିଖିବାକୁ ଯାଉଛ। ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କରିବ, ତାପରେ ତୁମେ ହେଡର୍ ଏବଂ ଫୁଟର୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ତାପରେ ତୁମେ ଭିୟୁ ମେନୁର କିଛି ଅପ୍ସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ନର୍ମାଲ, ପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ, ଟୁଲ୍ ବାର୍, ଫର୍ମୁଲା ବାର୍, ଷ୍ଟେଟସ୍ ବାର୍, କଲମ୍ ଏବଂ ରୋ ହେଡର୍, ସାଇଡ୍ ବାର୍ ଏବଂ ଜୁମ୍। ତାପରେ ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଶିଖିଥିବା ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କର ଏବଂ ନିଜ ଇଚ୍ଛାରେ ଯେକୌଣସି ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ମଧ୍ୟ ତିଆରି କରିପାରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଭ୍ୟୁ ମେନୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଯେମିତିକି ତୁମେ ଜାଣିଛ, ଭ୍ୟୁ ମେନୁ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ଅପ୍ସନ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଖାଇପାରିବ କିମ୍ବା ଲୁଚାଇ ପାରିବ। ଆସ ପ୍ରଥମେ ପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ଅପ୍ସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ? ପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ସେହି ଜାଗା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିପାରିବ ଯେଉଁ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁମେ ଟାଇପ୍ କରିଥାଅ, ଯଦି ତୁମେ ସ୍ପେସ୍ ଦେଇଥାଅ ମଧ୍ୟ ତୁମେ ଏହିଠାରେ ଟାଇପ୍ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। ଏବେ ଆସ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖି ପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ
पेज ब्रेक प्रिव्यू ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई प्रथमे तुमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू पाख को नियो एवं गोटिए थरो क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। यहा परे सेठार थिबा पेज ब्रेक प्रिव्यू ऑप्शन उपरे गोटिए थरो क्लिक करो। यहा द्वारा तुमे देखि पारिबो तुम सीट रे जेऊ पर्यंत तुमे टाइप करी छ सही पर्यंत केवल देखा जाउछि। एही भली भाबरे तुमे पेज ब्रेक प्रिव्यू ऑप्शन को व्यवहार करि पारिबो। आसो एबे नॉर्मल ऑप्शन विषय रे सिखिबा। कोन तुमे जानि छ आमे नॉर्मल ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करू? नॉर्मल ऑप्शन द्वारा तुमे तुमरो सीट को गोटिए नॉर्मल व्यू रे देखि पारिबो एवं तुमे एहा को गोटिए सीट रे देखि पारिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं नॉर्मल एवं पेज ब्रेक प्रीव्यू विषय रे सिखिबा। वर्तमान तुमे देखि पारिबो तुमरो सीट टी पेज ब्रेक प्रीव्यू अवस्था रे अछि। एथिरे तुमे जेउ पर्यंत टाइप करी छो सही पर्यंत केवल देखि पारिबो। एबे एहा को नॉर्मल व्यू को आनिबा पई तुमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नहीं गोटे थरो क्लिक करो। यहा परे तुमे देखि पारिबो सेठारे पेज ब्रेक प्रीव्यू सिलेक्ट होई अछि। एबे तुमे नॉर्मल ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छि। एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो तुमरो सीट नॉर्मल अवस्था को आसी जाय छि एवं एथिरे तुमे संपूर्ण सीट को देखि पाइथाओ एवं सीट टू सीट थ्री सबुड़ी को तुम्हें देखि पारिबो नॉर्मल अवस्था को आसी जाय छि। आसो वर्तमान टूल बार विषय रे सिखिबा। तुम्हें कहि पारिबो आमे टूल बार काहे की व्यवहार करू? एबे जाओ टूल बार ऑप्शन रो सहाय्य रे तुम्हें टूल बार गुड़ी को लुचाओ एवं ता परे पुनर्बार ताहा को देखाओ। एही वीडियो को देखि एहा विषय रे अधिक सिखो। वर्तमान टूल बार ऑप्शन रो व्यवहार करी ऑप्शन गुड़ी को लुचाइबा किंबा देखाइबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा कर्सर को व्यू मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर। तापरे टूल बार ऑप्शन को जाओ एवं तुम्हें सेठे देखि पारिबो किछि ऑप्शन पूर्वरो सिलेक्ट होई अछि। एबे तुम्हें फाइंड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो फाइंड टूल बार टी लुचि जाय छि जेउ भळि तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो। एबे पुनर्बार तुम्हारो कर्सर को व्यू मेनू को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर। तापरे पुनर्बार टूल बार ऑप्शन को जाओ एवं फॉर्मेटिंग ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा फॉर्मेटिंग टूल बार टी हाइड होई जाय छि अर्थात लुचि जाय छि। सही परी तुमे पुनर्बार व्यू ऑप्शन को जाओ एवं तापरे टूल बार ऑप्शन को जाई परवर्ती ऑप्शन स्टैंडर्ड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो स्टैंडर्ड टूल बार टी मध्य लुचि जाय छि। सही भली पुनर्बार व्यू मेनू को जाओ एवं तापरे टूल बार ऑप्शन को जाई फॉर्मूला बार को गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो वीडियो रे देखा जायथिया भली फॉर्मूला बार मध्य लुचि जाय छि। वर्तमान आमे पुनर्बार टूल बार ऑप्शन को व्यवहार करी आमे लुचाई थिबा ऑप्शन गुड़ी को पुनर्बार फेराई आनिबा अर्थात पुनर्बार सो करिबा। एथि पई तुमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नै गोटे थर क्लिक कर एवं ता परे टूल बार ऑप्शन को जाओ एवं एठारे तुमे प्रथमे वीडियो रे देखा जेथियो भली फॉर्मेटिंग ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुमे देखि परिबो फॉर्मेटिंग टूल बार टी आसी जाय छि।
ସେହିପରି ପୁନର୍ବାର ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଅ। ତାପରେ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଇ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପ୍ସନ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ଯଦି ଏହା ତୁମର ଟୁଲ୍ ବାର୍ରେ ଦେଖାଯାଉନାହିଁ ତେବେ ଏହିଠାରେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଏହିଠାରେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ରଖି ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର ଏବଂ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଫର୍ମାଟିଂ ବାର୍ଟି ଆସିଯାଇଛି। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର ଏବଂ ତାପରେ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଅ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ଏବଂ ଏହିଠାରେ ତୁମେ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର ଏବଂ ଏହାକୁ ତୁମେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ଟି ଆସିଯାଇଛି। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର ଏବଂ ତାପରେ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଯାଅ ଏବଂ ଫାଇଣ୍ଡ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଫାଇଣ୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍ଟି ଆସିଯାଇଛି। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ। ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ବ୍ୟବହାର କରିଥିବା ଫର୍ମୁଲା ବିଷୟରେ ଜାଣିପାରିବ ଏବଂ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଫର୍ମୁଲାରେ ଚେଞ୍ଜ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍କୁ ଲୁଚାଇବା ଏବଂ ଦେଖାଇବା ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ତୁମେ ଏହିଠାରେ ଦେଖିପାରିବ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ ପୂର୍ବରୁ ସିଲେକ୍ଟ ହୋଇଅଛି, ଏହାକୁ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ଟି ଲୁଚି ଯାଇଛି। ଯଦି ଏହାକୁ ତୁମେ ପୁନର୍ବାର ଆଣିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ତେବେ ପୁନର୍ବାର ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଆଉଥରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ଟି ଆସିଯାଇଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପ୍ସନ୍ଟି ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହାଇଲାଇଟିଂ ଅଟେ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହାଇଲାଇଟିଂର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ। ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହାଇଲାଇଟିଂର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ନ୍ୟୁମେରିକାଲ୍ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଅର୍ଥାତ୍ ନମ୍ବରଗୁଡ଼ିକୁ ହାଇଲାଇଟ୍ କରିପାରିବ। ଆସ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହାଇଲାଇଟିଂ ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହାଇଲାଇଟିଂ ଅପ୍ସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହାପରେ ଏହିଠାରେ ଥିବା ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହାଇଲାଇଟିଂ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ତୁମେ ଟାଇପ୍ କରିଥିବା ନମ୍ବରଗୁଡ଼ିକ ହାଇଲାଇଟ୍ ହୋଇଯାଇଛି କିନ୍ତୁ ଟେକ୍ସଟ ଗୁଡ଼ିକ ହୋଇନାହିଁ। ଯଦି ତୁମେ ଏଇଠାରେ କୌଣସି ଟେକ୍ସଟ ଟାଇପ୍ କରିବ ତେବେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତାହା ହାଇଲାଇଟ୍ ହେଉନାହିଁ ଏବଂ ଯଦି ତୁମେ କିଛି ନମ୍ବର ଟାଇପ୍ କରୁଛ ତେବେ ଏହା ହାଇଲାଇଟ୍ ହୋଇଯାଉଛି ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରୁଛ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହାକୁ ହଟାଇବା ପାଇଁ ତୁମେ ପୁନର୍ବାର ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହାଇଲାଇଟିଂ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଆଉଥରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ହାଇଲାଇଟ୍ ହୋଇଥିବା ନମ୍ବରଗୁଡ଼ିକ ହାଇଲାଇଟ୍ ହଟିଯାଇଛି ଏବଂ ଏହା ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଆସିଯାଇଛି। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ସାଇଡ୍ ବାର୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ସାଇଡ୍ ବାର୍ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ। ସାଇଡ୍ ବାର୍ ତୁମକୁ ତୁମର କାମଗୁଡ଼ିକୁ ସହଜରେ କରିବା ପାଇଁ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥାଏ, ଯେମିତିକି ସର୍ଟକଟ୍ ଭାବରେ ତୁମେ ସିଟ୍ରେ ଯାହା ବି କିଛି କାମ କରିଥାଅ
तुम्हें साइड बार रे तहार ऑप्शन गुड़ी को देखि पारिबो एवं सही गुड़ी को व्यवहार मध्य करि पारिबो। आसो वर्तमान साइड बार को किपरि लुचा जाए एवं देखा जाए ताहा सिखिबा। वर्तमान तुम्हें देखि पारिबो तुमर सीट रे डहाण पाखरे साइड बार रहिछि। एहा को हटाइबा किंबा लुचाइबा पई तुम्हें तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नै गोटे थर क्लिक कर। तापरे सेठार थिबा साइड बार ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो डहाण पाखरे थिबा साइड बार टी लुचि जाइछि किंबा हटि जाइछि। जदि एहाकु तुम्हें पुनर्बार आनिया पई चाहिबो तेबे पुनर्बार व्यू मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर एवं तापरे साइड बार ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम सीट रे पुनर्बार साइड बार आसी जाइछि जे भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो। तापरे तुम्हें फुल स्क्रीन विषय रे सिखिबो। तुम्हें कहि पारिबो फुल स्क्रीन द्वारा कौन होई थाए। फुल स्क्रीन ऑप्शन द्वारा तुम्हें तुमर खोली थिबा सीट को बड़ स्क्रीन रे देखि पारिबो। फुल स्क्रीन पई शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस जे बटन। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं आमे फुल स्क्रीन रो व्यवहार किपरि करिबा ताहा देखिबा। वर्तमान फुल स्क्रीन ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई अर्थात तुमरो सीट को पूरा स्क्रीन रे देखिबा पई प्रथमे तुम्हें तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नै गोटे थर क्लिक कर। तापरे सेठारे थिबा फुल स्क्रीन ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर जेउं भली वीडियो रे देखा जाइछि। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुमरो सीट टी संपूर्ण स्क्रीन रे देखि पारिबो अर्थात फुल स्क्रीन होई जाइछि। जदि एहाकु तुम्हें पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबो तेबे तुम्हें एहिठारे फुल स्क्रीन लेखा जाइथिबा जागा रे गोटे थर क्लिक कर। एहा पूर्व अवस्था को आसी जिवो एवं तुम्हें चाहिबो जदि एथि पई शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस जे बटन को व्यवहार करि परिबो एवं शॉर्टकट कमांड तुम्हें व्यवहार करी तुम्हें एही भलिया को फुल स्क्रीन करि परिबो एवं पुनर्बार शॉर्टकट कमांड व्यवहार करी तुम्हें पुनर्बार पूर्व अवस्था को आसी परिबो। परवर्ती ऑप्शन टी जूम बॉक्स रो अटे। तुम्हें जानिछो आमे जूम रो व्यवहार काहे की करू। जूम रो सहाय्य रे तुम्हें तुमर सीट रो साइज को बढ़ाई पारिबो किंबा कमाई पारिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो सहाय्य रे जूम रो व्यवहार विषय रे अधिक सिखिबा। वर्तमान जूम ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुमर सीट रो साइज को बढ़ाई पारिबो किंबा कमाई पारिबो। एथि पई तुम्हें तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टेटस बार रे थिबा जूम ऑप्शन पाख को नै कि जाओ। एठ तुम्हें देखि पारिबो गोटे प्लस चिन्ह अछि। जदि तुम्हें एथिरे क्लिक करूछ तो स्क्रीन रो साइज बढ़ी जिवो जे भली वीडियो रे तुम्हें देखि पारुछ एवं जदि तुम्हें स्क्रीन रो साइज को कमाइबा पई चाहिबो एहिठेर थिबा माइनस चिन्ह उपरे जदि तुम्हें क्लिक करूछ तेबे स्क्रीन रो साइज कमी जिवो। स्क्रीन रे सीट रो साइज 100% नॉर्मल साइज अटे एवं अन्य गोटे ऑप्शन माध्यम रे तुम्हें जूम ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। एबे तुम्हें व्यू ऑप्शन द्वारा जूम ऑप्शन रो व्यवहार मध्य करि परिबो। एथि पई तुम्हें व्यू मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर। तापरे सेठार थिबा जूम ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा
तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठार तुम्हें देखिपार विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही जो थे 100% हूँ नॉर्मल एवं जो तुम्हें वेरिएबल ऊपर क्लिक करुछ तेबे तुम्हें एठार अप एरो की को प्रेस करी तुम्हें सीट रो साइज को बड़ा करी परिबो किंबा डाउन एरो की को प्रेस करी तुम्हें सीट रो साइज को कमाई परिबो जो भाई वीडियो रे तुम्हें देखी पारुछ एवं जदि 100% रखुछ एवं तापर ओके बटन को प्रेस करुछ एहा होची सीट रो नॉर्मल साइज एही भली भाबरे तुम्हें जूम ऑप्शन रो व्यवहार करी परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते सम मल्टीप्लाई सब्ट्रैक्ट एवं डिविजन रो व्यवहार विषय अभ्यास करिबो। जदि तुमको किछि असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान आमे पूर्वरु सिखितिबा फॉर्मूला गुडीकर अभ्यास करिबा। प्रथमे आमे एडिशन किंबा सम फॉर्मूला रो अभ्यास करिबा। एबे आमो पाखरे एही सीट रे जो डाटा रहिछि एही डाटा रु आमे फॉर्मूला गुडीकर अभ्यास करिबा। एथि पई प्रथमे तुमे E2 सेल रे समान चिन्ह दियो तापरे वीडियो रे देखा जाइथियो भली SUM टाइप करो तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो एवं तापरे तीनोटी वैल्यू को मिसाइयो पई कार बाइक एवं साइकिल लो तीनोटी वैल्यू को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं तापरे शिफ्ट एवं 0 बटन को प्रेस करी तुमे ब्रैकेट क्लोज करो एवं तापरे एंटर बटन को गोटे थरो प्रेस करो। एहा द्वारा तुम आगरे एठार मिसान फल आसीबो अर्थात तुम्हें जो सम फॉर्मूला व्यवहार करथिलो तहार वैल्यू आसीबो। एबे अन्य वैल्यू गुडी को बाहर करिवा पई तुम्हें E2 सेल को सिलेक्ट करो एवं एठारे तुम्हारो कर्सर को रख जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं एहा को तळ को टाणो एहा दर तुम्हें देखि परिबो वीडियो रे देखा जाइथे भली अन्य सेल गुड़ी करे मध्य मिसाण फल अर्थात सम रो वैल्यू आसी जिवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो। वर्तमान आमे डिविजन फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा। एभली भाव तुम डिविजन टाइप करो एवं तापरे डिविजन फॉर्मूला रो अभ्यास करिबा पई एठारे इक्वल टू चिन्ह दियो समान चिन्ह दियो एवं तापरे एठारे टाइप करो क्वेश्चन जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एटा टाइप करो QUOTIENT तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो तापरे तुम्हें जो वैल्यूरु हरण करने चाहछ ताहा को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे इठारे E2 सेल को सिलेक्ट करा जाइछि एवं तापरे तुम कीबोर्ड रु सेमी कॉलन टाइप करो एवं तापरे तुम्हें जहाँ को हरण करने चाहछ ताहा को सिलेक्ट करो जो भली इठारे B2 सेल को सिलेक्ट करा जाइछि कार रो वैल्यू को एवं तापरे शिफ्ट एवं 0 की को प्रेस करी तुम्हें ब्रैकेट को क्लोज करो एवं तापरे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो। एहा द्वारा वीडियो रे देखाई थे भली एठारे डिविजन रो वैल्यू आसी जिवो। एही भली भाबरे तुम्हें फॉर्मूला गुडी करो अभ्यास करी परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते सम एवरेज मैक्स अर्थात मैक्सिमम एवं मीन अर्थात मिनिमम फॉर्मूला विषय रे सिखिबो। तुम्हें कहि परिबो आमे एवरेज फॉर्मूला रो व्यवहार काही की करू। एवरेज फॉर्मूला सहाय्य रे तुम्हें दिया जाइथिबा नंबर गुडी करो एवरेज वैल्यू पाई परिबो।
एवे आसो तुमको देखा जाइथिबा वीडियो सहायता रे एवरेज फॉर्मूला को किपरि व्यवहार करा जाय बुझिबा। वर्तमान एवरेज फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई एहिठारे तुमे एफ टू सेल रे वर्तमान आमे एवरेज बाहर करिबा एथिपई प्रथमे तुमे समान चिन्ह दियो तापरे वीडियो रे देखा जाइथिबा भली एहिठारे एवरेज टाइप करो जो भली वीडियो रे एठे टाइप करा जाइछि तापरे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो तापरे तुम्हें जो वैल्यू गुड़ी करो एवरेज बाहर करिया पई चाहुछ ताहा को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे इठारे कार बाइक एवं साइकिल तीनोटी पई एवरेज बाहर करा जाउछि याको सिलेक्ट कला परे शिफ्ट एवं जीरो की को प्रेस करी तुम्हें ब्रैकेट को क्लोज करो एवं तापरे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो यह द्वारा तुम्हें देखि पारिबो एहिठारे तीनोटी रो एवरेज आसी जाइछि। एबे सही परि भाबरे आमे आउ गोटे माध्यम रे एवरेज बाहर करिबा जेहेतु आम पाखरे एहिठारे सम रो वैल्यू रहिछि अर्थात मिश्रण फल रहिछि तेणु एहिठारे एफ थ्री सेल रे तुम्हें इक्वल टू टाइप करो अर्थात समान चिन्ह दियो तापरे एवरेज टाइप करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं तापरे ब्रैकेट आरंभ करो एवं तापरे इठारे मिश्रण फल को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि ई थ्री सेल को सिलेक्ट करो एवं तापरे स्लैश दियो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एहा परे जेहेतु आम पाखरे तीनोटी रो वैल्यू रहिछि कार बाइक एवं साइकिल तेणु एहिठारे तीन टाइप कर एवं तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एहा परे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर एहा द्वारा तुमे देखि परिबो एहिठारे एवरेज वैल्यू आसी जाइछि। एबे अन्य सेल गुड़ी करे एवरेज बाहर करिबा पई तुमे एहिठारे फॉर्मूला कॉपी करि परिबो एथिपाई प्रथमे एफ थ्री सेल को सिलेक्ट करो एवं यार कोण बिंदुरु तुम्हारो कर्सर को रखी तल को टाण जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एही भली भाबरे तुम्हें दुईटी माध्यम रे एवरेज रो फॉर्मूला रो व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान मैक्स अर्थात मैक्सिमम फॉर्मूला विषय रे सिखिबा। तुम्हें कहि परिबो मैक्सिमम फॉर्मूला रो व्यवहार कहीं की करा जाए मैक्सिमम फॉर्मूला अर्थात मैक्स रो सहाय्य रे तुम्हें दिया जाइथिबा कोनसी रेकॉर्ड रो मैक्सिमम वैल्यू अर्थात अधिकतम किंबा बड़ा वैल्यू को खोजी पारिबो। एबे आसो आमे मैक्सिमम फॉर्मूला किंबा मैक्स को किपरि व्यवहार करिबा ता बुझिबा पई दिया जाइथिबा वीडियो को देखिबा। वर्तमान मैक्सिमम फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई एही ठारे जी टू सेल रे प्रथमे तुम्हें टाइप करो इक्वल टू चिन्ह अर्थात समान चिन्ह दियो तापरे मैक्सिमम फॉर्मूला पई एही ठारे एम ए एक्स टाइप करो मैक्स टाइप करो तापरे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि तापरे जो गुड़िक मध्य तुम्हें मैक्सिमम वैल्यू को बाहर करिया पई चाहुछ ताहा को सिलेक्ट करो। एबे आम पाखरे थिबा कार बाइक एवं साइकिल एही तीनोटी वैल्यू को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं तापरे शिफ्ट एवं जीरो की को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज करो एहा परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा तीनोटी वैल्यू मध्यरु सबुठारो बड़ वैल्यूटी एहिठार आसी जाइछि मैक्सिमम वैल्यू आकार रे। एबे अन्य सेल गुड़ी करे मैक्सिमम वैल्यू को बाहर करिया पई प्रथमे जी टू सेल को सिलेक्ट करो एवं वीडियो रे देखाइथे भली एहिठारे कर्सर को रखी तल को टाण एहा द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे मैक्सिमम वैल्यू आसी जिवो।
ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ତୁମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମିନିମମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ମିନିମମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ମିନିମମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଯେକୌଣସି ରେକର୍ଡ଼ର ନିମ୍ନତମ ଅର୍ଥାତ୍ ସାନ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁକୁ ପାଇପାରିବ। ଆସ ଏବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ମିନିମମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ମିନିମମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଏଚ୍ ଟୁ ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ଏହିଠାରେ ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦିଅ ପ୍ରଥମେ। ତାପରେ ଟାଇପ୍ କର MIN, ମିନ୍ ଟାଇପ୍ କର ମିନିମମ୍ ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ। ତାପରେ ସିଫ୍ଟ ଏବଂ 9 ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ କର। ତାପରେ ଯେଉଁ ଭ୍ୟାଲୁଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ ତୁମେ ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ତାହାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଯେଉଁଭଳି ଏଠାରେ ଭିଡ଼ିଓରେ କାର୍, ବାଇକ୍ ଏବଂ ସାଇକେଲର ଭ୍ୟାଲୁକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରାଯାଇଛି। ତାପରେ ସିଫ୍ଟ ଏବଂ 0 ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ବ୍ରେକେଟ୍ କ୍ଲୋଜ୍ କର ଏବଂ ତାପରେ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର୍ ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଇଠାରେ ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ଆସିଯାଇଛି। ତୁମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିଥିବା 3ଟି ଭ୍ୟାଲୁ ମଧ୍ୟରୁ ସବୁଠାରୁ ସାନ ଭ୍ୟାଲୁଟି ଆସିଯାଇଛି। ଏବେ ସେହିପରି ଅନ୍ୟ ସେଲ୍ ଗୁଡ଼ିକରେ ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏଚ୍ ଟୁ ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ତାପରେ କର୍ସର୍କୁ ଏହାର ଶେଷ ବିନ୍ଦୁ ପଏଣ୍ଟରେ ରଖି ତଳକୁ ଟାଣ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ କରାଯାଇଛି। ଏହାଦ୍ୱାରା ଅନ୍ୟ ସେଲ୍ ଗୁଡ଼ିକରେ ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ଆସିଯିବ। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ମିନିମମ୍ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର ଫାଇଲ୍କୁ PDFକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କର ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ତୁମର ଫାଇଲ୍କୁ ସେଭ୍ କର ଏବଂ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ବନ୍ଦ କର। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଭ୍ୟୁ ମେନୁର କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଲ, ଯେମିତିକି ନର୍ମାଲ୍, ପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ, ଟୁଲ୍ ବାର୍, କଲମ୍ ଏବଂ ରୋ ହେଡର୍, ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ହାଇଲାଇଟିଂ ଏବଂ ଜୁମ୍। ଏବଂ ସବୁଠୁ ଶେଷରେ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିଲ, ଯେମିତିକି ସମ୍, ଏଭରେଜ୍, ମ୍ୟାକ୍ସ ଅର୍ଥାତ୍ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଏବଂ ମିନ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ମିନିମମ୍। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି